ये मेरा हाथ है और ये हाथ के साइज़ का जो फ़ोन है, बहुत कॉम्पैक्ट फ़ोन है ये। फ़ोन लॉक रहता है, टर्न लॉक रहता है, तो यहाँ पे फिज़िकल ये जो टच बटन है ये काम नहीं करता है। आपको यहाँ से ही पावर बटन प्रेस करके स्क्रीन को ऑन करना है और उसके बाद अनलॉक करना है। तो दोस्तों आज हम अनबॉक्सिंग करने वाले हैं HMD टच 4G डुअल स्मार्टफोन नहीं है, ये एक फीचर फ़ोन और स्मार्टफोन का थोड़ा सा मिक्सचर है, यानी हाइब्रिड फ़ोन है। HMD इसे हाइब्रिड फ़ोन कह रहा है। तो देखेंगे किस तरह से ये काम करता है। इसके ऊपर आप वीडियो कॉल ले सकते हैं। इनका एक एप्लीकेशन है एक्सप्रेस चैट करके, वो एंड्रॉयड पे भी अवेलेबल है। तो उसकी मदद से आप अदर यूज़र्स के साथ, एंड्रॉयड यूज़र्स के साथ वीडियो कॉल या चैट कर सकते हो व्हाट्सएप की तरह। ये टच स्क्रीन आता है, 3.2 इंच का डिस्प्ले है इसमें, और इसमें क्लाउड्स ऐप आते हैं क्लाउड के। तो क्लाउड फ़ोन ऐप, एक्सेस सोशल न्यूज़, वेदर, वीडियोज़ एंड मोर यहाँ पे दिया है। एक्सप्रेस चैट का यहाँ पे बताया है। वाईफाई कनेक्ट कर सकते हो, इसमें आपको डुअल सिम मिलता है, 4G VoLTE कनेक्टिविटी मिलता है, कॉल रिकॉर्डिंग कर सकते हो। ब्लूटूथ 5.0 आता है और USB टाइप सी चार्जिंग सपोर्ट करता है। इसमें 1950 mAh की बैटरी है। MP3 बाकी सब कर सकते हो। माइक्रो SD कार्ड यहाँ पे 32 GB का सपोर्ट है सिर्फ, और ये IP54 सर्टिफिकेशन के साथ आता है। तो देखते हैं फ़ोन किस तरह से है। ज़्यादा कुछ टाइम वेस्ट नहीं करते हैं। यहाँ पे कुछ सिंपल सी पैकेजिंग है। नोकिया नॉर्मली जो फीचर फ़ोन की जो पैकेजिंग आती है, जिसमें ऊपर से ही आपको फीचर फ़ोन दिखता है, और उसी तरह से ये फ़ोन आपको ट्रांसपेरेंसी वाली पैकेजिंग में आता है। और यहाँ पे 3.2 इंच का डिस्प्ले दिया है, और चैट और वीडियो कॉल कर सकते हो। सेल्फी कैमरा भी आता है इसमें, कैमरा भी है बैक साइड में भी। डिज़ाइन इसका इंटरेस्टिंग लगा मुझे, और फॉर्म फैक्टर भी काफ़ी अच्छा लगा। कॉम्पैक्ट है फ़ोन और टच पैकेजिंग इसका थोड़ा कंफ्यूजिंग है मुझे ओपन करने के लिए। यहाँ पे लंबा सा सिम इजेक्टर है, आई थिंक यहाँ पे कुछ सिम इजेक्टर ही है। पीछे की कंपार्टमेंट में यहाँ पे ओके चार्जर मिला है, चार्जर है विथ HMD ब्रांडिंग। इसके बाद ये USB टाइप C केबल है, USB टाइप A और टाइप C। और इन्होंने एक केस कवर यहाँ पे प्रोवाइड किया, अच्छी बात है। और फ़ोन यहाँ पे अलग से ऊपर के कंपार्टमेंट में है। काफ़ी कॉम्पैक्ट है फ़ोन, आप देख सकते हो। ये मेरा हाथ है और ये हाथ के साइज़ का जो फ़ोन है, बहुत कॉम्पैक्ट फ़ोन है ये। तो दोस्तों बॉक्स में हमें USB टाइप C केबल मिलता है, चार्जर मिलता है, फ़ोन और केस कवर, और ये छोटा सा सिम इजेक्टर टूल यहाँ पे दिया है। सिम इजेक्टर टूल दिया मतलब इसका बैग जो है ओपन करने वाला नहीं है। यहाँ पे आप सिम इंसर्ट करने का ऑप्शन दिया है। इसको देखते हैं खोल के। डुअल सिम सपोर्ट करता है ये। डुअल सिम 4G सपोर्ट करेगा, 5G नहीं है इसमें, 4G सपोर्ट करेगा। और माइक्रो SD कार्ड भी इसके साथ आप डाल सकते हो, 32 GB तक का। पहला बूट करके देखते हैं फ़ोन का। पावर बटन, वॉल्यूम रॉकर यहाँ पे दिया है। यहाँ पे सेल्फी कैमरा है, एक टच बटन है, टाइप C केबल है, माइक्रोफोन साथ में दिया है। और यहाँ पे पीछे एक कैमरा है और फ्लैश आपको यहाँ पे मिल जाता है। ऊपर की साइड पे एक बटन है, और यहाँ पे 3.5 mm का USB जैक है। इसको आप टच कर सकते हो, टच स्क्रीन है तो यहाँ पे इंग्लिश सेलेक्ट करता हूँ। वाईफाई को टर्न ऑन कर देते हैं। थोड़ा रिस्पॉन्सिव यहाँ पे लग रहा है मुझे फ़ोन, लेकिन अभी फ़िलहाल हम कुछ कह नहीं सकते। तो वाईफाई नेटवर्क यहाँ पे ऐड हो चुका है दोस्तों। एंड नेक्स्ट कर लेता हूँ। गेस्चर नेविगेशन है, यहाँ पे कुछ बताया, स्वाइप लेफ्ट टू राइट, गो बैक,
टू द प्रीवियस स्क्रीन। यहाँ ये जो ऐप है एक्सप्रेस चैट की मदद से आप वीडियो कॉल और व्हाट्सएप मैसेजिंग तरह मैसेज कर सकते हो। नेक्स्ट करते हैं, थैंक्स फॉर चूजिंग HMD टच 4G, कुछ वारंटी इन्फॉर्मेशन है यहाँ पे, नेक्स्ट कर देता हूँ। और कुछ इस तरह से इसका ये होम स्क्रीन यहाँ पे दिख रहा है, और यहाँ पे कॉल दिया है, डायलर यहाँ पे। ये होम वाला टच बटन है, फिजिकल बटन नहीं है। ये ऐप इसके इसमें जो आते हैं, और ये शायद स्नैक गेम है जो नोकिया में पहले आता था। फिलहाल मुझे कुछ आइडिया नहीं किस तरह से खेला जाता है। यहाँ पे जिस ऐप के बारे में बात कर रहे थे वो है, इसमें सिम डालने के लिए कह रहा है। सिम डालेंगे और चेक करेंगे। कैमरा सबसे पहले इसका चेक करते हैं, और ये कैमरा पुराने जो नोकिया के फ़ोन आते थे उसकी याद दिलाता है, किस तरह से थोड़े पुराने फ़ोन लग रहे थे। टैप टू जूम नहीं है इसमें, और फिंगर से भी जूम नहीं होता है। मेन्यू, और यहाँ पे टॉर्च दी गई है होम पे ही, इसको डायरेक्ट ऑन ऑफ कर सकते हो। ओके, ऊपर से नोटिफिकेशन मिलती है आपको, ब्लूटूथ है, वाईफाई हॉटस्पॉट दे सकते हो आप, यहाँ पे डेटा अनेबल कर सकते हो। फ्रंट फेसिंग कैमरा देखते हैं एक बार। जूम का ऑप्शन है फ्रंट फेसिंग में। काफ़ी बेसिक सा कैमरा है, जैसे पहले फीचर फ़ोन में आता था। ऊपर एक की दी गई है एक्सप्रेस चैट के लिए, इसका शॉर्टकट है, यहाँ पे आप देख सकते हो, लॉन्ग प्रेस फॉर एक्सप्रेस चैट। आई थिंक ये कस्टमाइजेबल की हो सकती है। सिम कार्ड डाला नहीं है, इसलिए एक्सप्रेस चैट है वो कॉन्फ़िगर नहीं हो पा रहा है। तो सेटिंग में जाके देखते उस की को कॉन्फ़िगर कर सकते हैं या नहीं। टॉप बटन सेटिंग यहाँ पे दी गई है। दो ही ऑप्शन है इस बटन के, एक तो आप लॉन्ग प्रेस करके एक्सप्रेस चैट में जा सकते हो, या लॉन्ग प्रेस करके SOS को एक्टिवेट कर सकते हो। तो ये एक यहाँ पे दी है। फॉर्म फैक्टर काफ़ी अच्छा लग रहा है, कॉम्पैक्ट लग रहा है फ़ोन में। थोड़ा स्लिपरी ज़रूर है, बैक प्लास्टिक बैग है, स्लिपरी है। थोड़ा लंबा होता तो काफ़ी अच्छा लगता पकड़ने के लिए, बट ठीक है, काफ़ी कॉम्पैक्ट है फ़ोन। दोस्तों ये था क्लाउड फ़ोन जिसके बारे में बात करते हैं। क्लाउड ऐप आप यहाँ पे एक्सेस कर सकते हो, अमेज़ॉन है, गूगल जेमिनाई है, फेसबुक है, यूट्यूब है, एंड कुछ एप्लीकेशंस यहाँ पे है जो एंड्रॉयड पे आप यूज़ करते हो, वो आप यहाँ पे क्लाउड ऐप में यूज़ कर सकते हो। तो देखते हैं किस तरह से ये वर्क करता है। यहाँ पे बेसिकली लॉगिन करना पड़ेगा साइन इन करके, वो मैं कर देता हूँ। दोस्तों एक दिक्कत यहाँ पे है, यहाँ पे जो कैप्चा कोड दिया गया है, यहाँ पे जब आप एंटर करने चाहते हो तो आपको दिखता नहीं है। आपको याद रखना होगा कि क्या कोड है, क्या वर्ड है, वो जाके फिर यहाँ पे टाइप करना होगा। जिस तरह से ये ओपन होता है, तो या तो आपको लिख लेना है, या फ़ोटो आपके दूसरे फ़ोन पे वो कोड का फ़ोटो निकालना पड़ेगा। क्योंकि मैं अभी लॉगिन कर रहा था इसमें गूगल का अकाउंट, तो गूगल का अकाउंट लॉगिन करने के बाद टाइप योर टेक्स्ट हियर बता रहा है, जो ऊपर का टेक्स्ट यहाँ पे टाइप करना है। लेकिन जब भी आप टाइप करने जाते हो तो फीचर फ़ोन की तरह ये अलग सी एक विंडो ओपन होती है, उसमें आपको टाइप करना है, और जो वर्ड आपको टाइप करना है वो आपको नहीं दिख रहा है। टाइप करने के लिए आपको यहाँ पे फुल पेज क्वालिटी की पैड यहाँ पे मिल जाता है। हैप्टिक नहीं है इसमें, बट आप टाइपिंग इसमें कर सकते हो। ओके, तो मैंने ये यहाँ पे टाइप कर दिया है वर्ड। नेक्स्ट करते हैं। ओके, अभी पासवर्ड के लिए पूछ रहे हैं। फ़ोन लॉक रहता है, टर्न लॉक रहता है, तो यहाँ पे फिजिकल ये जो टच बटन है ये काम नहीं करता है। आपको यहाँ से ही पावर बटन प्रेस करके स्क्रीन को ऑन करना है, और उसके बाद अनलॉक करना है। तो यूट्यूब यहाँ पे लॉगिन हो गया है, मैंने लॉगिन कर लिया यूट्यूब में। तो बेसिक सा फ़ोन है नॉर्मल यूज़र्स के लिए, जो फीचर फ़ोन यूज़ करते हैं बटन वाले, और उनके फ़ोन में यूट्यूब वगैरह ऐप नहीं चलती है, तो इस तरह से आप यूट्यूब इसमें चला सकते हो। डिस्प्ले क्वालिटी चेंज करने के लिए यहाँ पे कोई ऑप्शन नहीं है। जिस रेजोल्यूशन में ये प्ले हुआ है उसी में आप इसको वॉच कर सकते हो। सो दोस्तों ये है HMD का टच 4G डुअल सिम हाइब्रिड फ़ोन, एंड ये काफ़ी बेसिक सा फ़ोन है, बट इस पर कुछ
एंड्रॉयड की फंक्शनलिटी आप कर सकते हो बाय यूजिंग क्लाउड ऐप। तो क्लाउड ऐप में क्या क्या आता है उसके ऊपर अलग से वीडियो बनाएंगे। तो दोस्तों अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि इसके आगे जाके हम इसमें क्लाउड ऐप के बारे में बात करेंगे, किस तरह से क्लाउड ऐप वर्क करती है। हमने इस वीडियो में देखा कि किस तरह से यूट्यूब लॉगिन कर सकते हो, और भी कुछ ऐप हम इस पर यूज़ कर सकते या नहीं कर सकते, इसके बारे में एक डिटेल वीडियो बनाता हूँ। तो तब तक के लिए गुड बाय दोस्तों कवर में कुछ इस तरह से ये फ़ोन दिखता है, और कंपनी ने ही कवर केस कवर जो है यहाँ पे प्रोवाइड किया, तो फिटिंग काफ़ी अच्छी आ रही है।